दुनिया के सबसे खतरनाक जानवर जिन्हें तो लोगों ने पाल रखा है, और लास्ट वाला तो सबसे खतरनाक है। नंबर 3 बियर, जो कि काफी ज्यादा खतरनाक और एग्रेसिव होते हैं। पर मिलिए जिम और सुशांत से, जो कि न्यूयॉर्क के रहने वाले हैं। ये भालू इनके साथ खेलते हैं, मौत का खेल नहीं, बल्कि ये भालू इनके हाथों से खाना भी खाते हैं, और ये अपना ज्यादातर समय भालू के साथ ही बिताते हैं। नंबर 2 क्रोकोडाइल। दोस्तों, मगरमच्छ कितने खतरनाक होते हैं ये तो आप भली भांति ही जानते होंगे, पर इसे पालने के बारे में तो आप सोच भी नहीं सकते, ये तो मुझे पता है। लेकिन मिलिए जापान के इस बंदे से, जिसने 7 फीट लंबी जीती जागती इस मौत को अपने घर में पाल रखा है। ये इसे बाहर घुमाने ले जाते हैं, और ये इसके साथ सोते भी हैं, और इसे ब्रश भी कराते हैं ताकि इसके दांत और तीखे हों। और फिर आगे बोल नहीं पता। नंबर 1 को देखने से पहले यदि आप भी मानते हैं कि आपके पापा एक रियल हीरो है, तो वीडियो को एक लाइक और कमेंट में ये मुझे जरूर भेज देना। नंबर 1 टाइगर। दोस्तों, टाइगर सबसे खतरनाक जानवरों में से एक है। इनकी पकड़ में आने के बाद इंसान का बचना लगभग नामुमकिन है। पर मिलिए इस महारानी जेनी शैली से, जिसके पास एक नहीं बल्कि 2 टाइगर है। ये इनका बखूबी ध्यान रखती है, और ये भी